सो हेलो गाइज, दिस इज विजय शेखावत एंड यू आर वाचिंग शेखावत मॉडिफायर्स। सो गाइज, आज की वीडियो में जो है हम डिफरेंट टाइप ऑफ सायरन के बारे में बात करेंगे। सो सबसे पहले जो मेरे पास है वो है पाइड पाइपर का 4-in-1 सायरन। सो ये 4 ट्यून का ये सायरन है। ठीक है, किसी भी टू व्हीलर में आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो, किसी भी बाइक या स्कूटी के अंदर आप इजीली इसको इंस्टॉल कर सकते हो। सो कैसे आज इसका रिव्यू रहने वाला है वो मैं आपको दिखाऊंगा। और इसके साथ जो हमारा सेकंड सायरन है वो है सिलिकॉन पाइप, ये भी सेम पाइड पाइपर का ही है। सो गाइज, इन दोनों की अगर सिमिलरिटी की बात करी जाए तो आपको सेम पैकिंग के अंदर ये दोनों सायरन मिलते हैं। और जो 4-in-1 है और जो सिलिकॉन है, दोनों का सेम साइज है, बट नेम और इनकी ट्यून जो है डिफरेंट डिफरेंट है। और सबसे मोस्ट कॉमन जो इसका जो आपका इनका डिफरेंस है वो ये है कि जो 4 ट्यून सायरन है वो 123 dB का है और जो सिलिकॉन है वो 150 dB का है। सो इस मुकाबले देखा जाए तो सिलिकॉन की जो है साउंड ज्यादा लाउड होती है। तो मैं आज इन दोनों का आपको कंप्लीट रिव्यू दिखाने वाला हूँ, किस तरह की इनकी ट्यूनिंग है, क्या इनके जो है प्लस पॉइंट है, क्या इनके नेगेटिव पॉइंट्स है। तो आज की वीडियो में सभी मैं आपको क्लियर कर दूंगा। सो देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले हम इनकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। सो पहले जो है मैं 4-in-1 की आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। जैसे ही आप बॉक्स को ओपन करते हैं, सिंपली आपको एक कवर में रैप्ड जो है सायरन मिलता है। सो सायरन को हम बाहर निकाल लेते हैं, इसके अलावा बॉक्स खाली है बिल्कुल। सो सायरन को जो अनरैप करके देखते हैं, सो सिंपली आपको एक सायरन मिलता है जिसके ऊपर लिखा हुआ है 4-in-1 एंड इसके आउटपुट के लिए 2 वायर दी गई है, जिसका अंदर आप करंट को इनपुट करेंगे तो ये सायरन जो है काम करेगा। तो गाइस, अगर आप इसकी साइज की बात करो तो काफी छोटा साइज है, मतलब इतने साइज है कि आप कहीं भी फिट कर सकते हो इसको, वाइजर से लेके सीट के नीचे तक। तो बात कर लेते हैं सिलिकॉन की। तो सिलिकॉन के अंदर भी बॉक्स के अंदर आपको डायरेक्ट सायरन मिलता है अनरैप। और ये इसको जब अनरैप करके देख लेते हैं तो इसके अंदर भी सेम साइज है। तो दोनों के अंदर आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम साइज आपको मिलने वाला है। सो डिफरेंस जो है वो यही रहता है कि एक के अंदर 4 ट्यून मिलता है और एक के अंदर सिंगल ट्यून मिलता है, बट प्राइस रेंज दोनों का सेम रहता है। तो गाइस, अभी मैं आपको सायरन का टेस्ट करके बता देता हूँ किस तरह की जो आपको ट्यून मिलने वाली है, किस तरह का लाउडनेस आपको मिलने वाला है। सो ये मेरी बाइक के मैं डायरेक्ट हॉर्न वायर्स के अंदर आपको ये चला के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले जो हम 4-in-1 का टेस्ट करने वाले हैं। सो 4-in-1 मेरे हाथ में आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं। सो डायरेक्ट मैं क्या करूंगा, हॉर्न की वायर के अंदर इसको कनेक्ट कर दूंगा। तो गाइस, ये तो 4-in-1 सायरन। अब जो है सिलिकॉन को लगा के देखते हैं इसका किस तरह का ट्यून रहने वाला है। सो गाइस, ये थे हमारे डिफरेंट टाइप ऑफ सायरन्स। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। सो गाइस, अगर आप में से कोई भी इसको ऑर्डर करना चाहता है तो वो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर से मेरे को व्हाट्सअप कर सकता है, और आप चाहे तो इसको अपनी लोकल मार्केट से भी ले सकते हैं। सो प्राइस रेंज जो है इसका रहने वाला है 180 to 200। सो गाइस, मुझसे अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं, ऑर्डर जो है प्रीपेड रहने वाला है। सो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर जो है व्हाट्सअप करके इसको ऑर्डर कर सकते हैं। सो गाइस, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। सो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और भाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसे ऐसे एक्सेसरीज के ऊपर आप और भी वीडियोस देख पाओ।